नमस्कार, आदाब और अभिनंदन स्वीकार करें फार्मासिस्ट अर्पित तिवारी का। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मेस्ट्रा सिरप के बारे में। मेस्ट्रा सिरप का एक काम का है, उपयोग का है, कौन काम में दिन जाओ जाता है। तो ये मेस्ट्रा सिरप है। मेस्ट्रा सिरप पढ़ लो, मेस्ट्रा सिरप है। और क्या MRP जो है 127 रुपये है। 127 रुपये MRP है। जुवेंटस कंपनी द्वारा बनावा जाता है। तो ये मेस्ट्रा सिरप अगर खोल के देख लो, मेस्ट्रा सिरप ये मेस्ट्रा सिरप, ठीक, ये मेस्ट्रा सिरप है, ठीक है भैया। ओके, जो काम है बच्चन के सिरप हुए, सर्दी खांसी जुकाम के लिए है। सर्दी खांसी जुकाम के लिए, जुकाम हुए, लड़के के नाक बहत हुए, बार बार छींकत हुए, तो वहाँ दिन जाओ जाता है। नंबर 1 सिरप है मेस्ट्रा सिरप। नंबर 1 सिरप है। जुकाम बा, खांसी आवत है और सर्दी लग गया हो, सर्दी की वजह से खांसी आवत है, जुकाम हो, तो लिए नंबर 1 सिरप है मेस्ट्रा सिरप। का कौनो भी मेडिकल स्टोर से लेके पिया सकत हो। नंबर 1 सिरप है। नंबर 1 सिरप, कौनो भी मेडिकल स्टोर पर जाओ, बता दो भैया हमें मेस्ट्रा सिरप चाहिए, मेस्ट्रा सिरप ले लो। वही जाओ झोला छाप डॉक्टर के पास, उसके बाद 3-4 सिरप दे हैं, उससे कोनो मतलब ना है। नंबर 1 सिरप है। खांसी आवत हो चाहे जुकाम हो, नंबर 1 सिरप है। बढ़िया सिरप है। पिलाई दो 5, अगर 2 साल का लड़का है, 1 साल का लड़का है तो 5 ml सुबह, 5 ml शाम, ठीक है। 5 ml सुबह, 5 ml शाम। 6-7 साल का लड़का है तो 10 ml सुबह, 10 ml शाम पियाई दो। बढ़िया आराम से पियाई दो। जुकाम खांसी खत्म, जड़ से खत्म हो जाए। पूरा सिरप पिया खत्म कर दो, पूरा सिरप पिया के खत्म कर दो। तो मेस्ट्रा सिरप है भैया, नंबर 1 सिरप है। कंपनी भी नंबर 1 ही, पिया सकत हो, कोनो दिक्कत है नहीं। तो एक पिया दो बढ़िया सिरप, जुकाम हो या खांसी आवत हो, सिरप पिया के ख़त्म कर दो, ठीक है, कोनो दिक्कत है नहीं। तो ठीक है भैया, और का मतलब मेस्ट्रा सिरप ले लो अपन। लेकिन भैया कोनो दवाई दिए से पहले एक बार डॉक्टर से अपने परामर्श जरूर ले लो। बिना डॉक्टर के दवाई ना लो तो ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। डॉक्टर के पास जाओ तो जैसे डॉक्टर बताइए तो का उम्र का है, एज का है, अगर कई किलोग्राम के वही हिसाब से तो डोज बताई तो ज़्यादा बढ़िया है। डॉक्टर से एक बार परामर्श जरूर ले लो ताकि अगर डोज पता चल जाए, ठीक है। बाकी ये कि नंबर 1 सिरप है मेस्ट्रा। जुकाम हुए या हुआ हुए, खांसी आवत हो या कहीं ड्रापो आवत है, 1 साल से जो छोट रहते हैं उनके लिए ड्राप आवत है। 1 साल से जो छोट रहते हैं उनके लिए ड्राप आवत है। बाकी जो 1 साल से बड़ा है, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल के लिए सिरप है। नंबर 1 सिरप है। खांसी जुकाम तो दूर दूर तक गए, पिया दी सिरप तो दूर दूर तक आई ना, ख़त्म कर दी, जड़ से ख़त्म कर दी। मेस्ट्रा सिरप है, नंबर 1 सिरप है भैया, ठीक है। पिया के ख़त्म कर सकते हो, ठीक है भैया। धन्यवाद। कल फिर कोनो वीडियो बनेबे, तब तक के लिए जो लोग नए होते लोग सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, ठीक है। फिर मिला जी, कल फिर एक वीडियो बनेबे, कोनो वीडियो मिला जी, ठीक है भैया। तो जो लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, फेसबुक पर जाके फॉलो करो, ठीक है। ठीक है भैया, तो जान गए मेस्ट्रा सिरप के बारे में, ठीक। तो जो लोग नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करो, सब्सक्राइब जरूर करा करो भैया, ठीक है। सब्सक्राइब